वीडियो साल 2015 में रिकॉर्ड किया गया था। एक लड़का अपने घर में सो रहा था और जब उषा ने अपना कंबल उस पर डाला तो उसे लगा कि कोई उषा के बगल में है, तो वह डर गया क्योंकि वह इस घर में अकेला था। तब लड़के में हिम्मत के उषा के बगल में रहने के लिए जब उषा ने कंबल हटाई तो उषा के साथ कोई नहीं था।